आजकल लोग काली खांसी से बेहद परेशान रहते हैं, जो हवा के जरिए एक इंसान से दूसरे इंसान में तेजी से फैलता है, जिससे आपको बचकर रहने की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि काली खांसी बेहद ही खतरनाक बीमारी होती है। काली खांसी जीवाणु का संक्रमण माना जाता है, जो सबसे पहले आपके नाक और गले पर प्रभाव डालता है और आप इसके कारण जोर जोर से खांसना शुरू कर देते हैं। हालांकि कई बार आप इससे निजात पाने के लिए महंगी दवाइयों का सेवन करते हैं, जिससे आपको कोई फायदा नजर नहीं आता। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे कि आप काली खांसी से निजात पाने के लिए किन घरेलू नुस्खों को अपना सकते हैं, जिससे आप बिना किसी साइड इफेक्ट के ही काली खांसी से निजात पा सकते हैं। आइए जानते हैं उन घरेलू नुस्खों के बारे में। लेकिन उससे पहले आपको काली खांसी के लक्षणों से रूबरू करवा दें। इसके लक्षण है सांस फूलना, गले में बलगम आने की समस्या होना, मुंह सूखना और थकान महसूस आना। आइए अब आपको बताते हैं कि इसके घरेलू नुस्खे क्या हैं। जी हाँ, इसे निजात पाने के लिए आप अनार के छिलकों को लेकर धूप में सुखाएं। उसके बाद जब अच्छे से सूख जाए तो इसे बारीक पीस लें और इसका एक चूर्ण तैयार करें। अब आप इस चूर्ण का सुबह और शाम के समय सेवन करें। ऐसा करने से आप काली खांसी से निजात पा लेते हैं, लेकिन आपको ये चूर्ण लगातार करीबन 15 दिनों तक लेना होगा, तभी आपको इसका फायदा नजर आएगा। क्यूरन हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।